गली न्यूज शॉर्ट वीडियो में आपका स्वागत है। 7200 कॉर्डिलाइन कफ सिरप की बोतल हुई सीज। इनलीगल सप्लाई पर कार्रवाई की है एनसीबी मुंबई ने। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो एनसीबी मुंबई को खबर मिलने पर भिवंडी से कॉर्डिलाइन बेस कफ सिरप की 7200 बोतल बरामद की है, जिसे मुंबई और ठाणे भेजा जाना था। खबरों के अनुसार एनसीबी ने बताया है कि शुरुआती जांच में पता चला है कि कॉर्डिलाइन कफ सिरप बोतल की इनलीगल सप्लाई होने वाली थी। पकड़े गए कॉर्डिलाइन कफ सिरप की बोतल्स की वैल्यू 40 लाख बताई जा रही है। एनसीबी ने इस मामले में 2 लोगों को गिरफ्तार किया है और इस इनलीगल सप्लाई में कौन कौन शामिल है इसका पता लगाया जा रहा है। कॉन्ट्राबैंड कॉर्डिलाइन कफ सिरप अक्सर ड्रग्स पेडलर इनलीगल सेल करते हैं और लोग नशे के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं। इस मामले में और भी अपडेट्स आ सकती है, तब तक के लिए आप गली न्यूज के साथ जुड़े रहे। हमारे चैनल गली न्यूज इंडिया को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही मोर अपडेट्स के लिए गली न्यूज के साथ जुड़े रहे।